हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज हमारे पास आई है ये इस पैशन प्रो। तो आज हम इसका काम करेंगे इंजन का। तो आपको दिखाते हैं इसका गाड़ी खोलते हैं, आपको दिखाते हैं कुछ क्या क्या चीज़ हाफ इंजन में ख़राब होती हैं इसके। तो आवाज़ तो कुछ ऐसी लग रही है, बाकी खोलने का पता लगे हाफ होगा या पूरा। देखते हैं खोल कर, और आप बने रहें इस वीडियो में। देख सकते हैं हम साइलेंसर खोल रहे हैं, उसके बाद खोलते हैं आगे कुछ। साइलेंसर बाहर निकल गया है। अब हम इसको आगे के हेड के बोल्ट खोल रहे हैं। टॉप प्लेट खोल रहे हैं अभी। टाइमिंग चेन खोलेंगे उधर से। टॉप प्लेट खोल लिया हमने। ये हमारी टाइमिंग चेन है इधर। आप इसकी टाइमिंग चेन को देख सकते हैं कितनी गंदगी है इंजन के अंदर। ये गाड़ी काफ़ी टाइम से धुआं मार रही थी, इस चक्कर में इसमें मोबाइल जम गया है। देख सकते हैं टाइमिंग चेन कितनी ढीली है ये। खोलते हैं इसके बोल्ट और निकालते हैं बाहर हेड। निकाल रहे इसके हेड बाहर हम। देख सकते हैं गाइस कितना कार्बन जमा हुआ है इसके बीच में। काफ़ी टाइम से धुआं मार रही थी गाड़ी, इसलिए इसमें इतना कार्बन जमा हुआ है। इसका निकालते हैं सिलेंडर, और पहले सिलेंडर बाहर निकालेंगे। इसका बोल्ट खोलेंगे पहले रूलर का। रूलर खोल लेते हैं। रेलिंग की बोल्ट खोल रहे हैं, उसके बाद बाहर निकालते हैं इसे अभी। ये हमारा सिलेंडर बाहर आ गया, देख सकते हैं कुछ। भाई बहुत गंदगी है अंदर, इंजन के अंदर। काफ़ी टाइम पे गाड़ी धुआं मार रही थी, उसके वजह से काफ़ी गंदगी है इंजन के अंदर। तो आप देख सकते हैं आपके सामने ये चीज़। देखते हैं इसका पिस्टन निकालते हैं। ये हमारा पिस्टन आ गया बाहर। अभी गाड़ी स्टैंडर्ड साइज़ है, इसलिए 0 नंबर। क्रैंक चेक कर लेते हैं इसकी। तो हमारी क्रैंक में प्ले नहीं है, हल्की हल्की साइड की प्ले है, तो वो चल जाती है हमारी। आमने ऊपर की प्ले नहीं होनी चाहिए, इसलिए अब हेड खोलते हैं। हेड इसके बाल वगैरह चेक करते हैं, हेड के कैसे हैं बाल इसके। तो ये इस बोल्ट पे हमेशा जब बोल्ट खोलते हल्की हल्की चोट मार लें, ताकि चाबी पाना स्लिप ना मारे इसके बीच में। तो हमने एक ढक्कन खोल लिया है। इसके बाद इसका रॉकर निकालेंगे। प्लेट के बोल्ट खोल लेते हैं पहले। ये हमारा रॉकर बाहर आ गया है, और देख सकते हैं रॉकर हमारे ठीक है, इतनी प्ले नहीं है इसमें। दूसरा रॉकर बाहर आ गया हमारा। ये ठीक है हमारी। बाकी निकालते कैम। ओ भाई, ये देख सकते हैं इसके कैम का बैरिंग टूटा हुआ निकला भाई, देख सकते हैं गाइस। और इसी चक्कर में ही ज़्यादा आवाज़ कर रही थी। तो अभी खोलते हैं इसके बाल वगैरह निकालते हैं। तो हमेशा प्लग पाना अपना यूज़ करना हो तो बंद वाला प्लग पाना यूज़ करें, ताकि इसके लॉक गुम ना हो। अब बंद वाला प्लग पाना नहीं है तो इसके बीच में ना, खुले वाले प्लग पाना के बीच में कपड़ा डाल लें एक बार, ताकि जो इसके लॉक हैं वो गुम ना हो। तो हमारे पास तो बंद वाला प्लग पाना है, इसलिए हम उस पाना को यूज़ कर रहे हैं। और हमारे ये निकल चुके हैं बाल। स्प्रिंग निकाल कर रखते हैं साइड में। ये हम इसके बाल निकालते हैं। बाल काफ़ी हार्ड हो रहा है इधर से, इधर ऑयल जम गया ना इसके बालों के ऊपर, तो उस चक्कर में इतना हार्ड हो रहे हैं ये। तो हमारा एक निकल गया बाहर, इससे और निकालते हैं प्लास से पकड़कर। काफ़ी टाइट हो रहा है ये बाल, निकल गया। और खोलते हैं इसकी टाइमिंग चेन। पहले खोलते हैं इसका चेन कवर वाला स्प्रॉकेट कवर। उसके बाद खोलेंगे इसका मैग्नेट कवर। देख सकते हैं ये हम खोल रहे हैं इसका मैग्नेट कवर। उसके बाद मैग्नेट खोलेंगे इसका।
ये हमारा खोल कवर निकल चुका है बाहर। और देख सकते हैं मैग्नेट के अंदर भी इसमें जंग आई हुई है। ऐसा होता है इसमें पानी पूनी पहुँच जाता है ना, उसकी वजह से जंग लग जाती है। तो इसमें भी जंग आई हुई है। इसका बोल्ट खोल लेते हैं मैग्नेट का। तो हमारे पास इसका मैग्नेट निकालने का पुलर नहीं है, तो हम इसको देखते हैं, या तो पुलर मांग के लाना पड़ेगा। ऐसे निकल गया तो ठीक है, इसमें एक्सल छेनी लगाकर, नहीं तो वो निकालना। ये हमारा सेल्फ का लॉक है, सेल्फ की चेन और बेयरिंग। तो हमारा मैग्नेट निकल गया। हमने एक्सल से निकाला है, पुलर हमारे पास नहीं था, इसलिए हम निकालते हैं इसके चेन वगैरह सेल्फ वाली बाहर। देखते हैं इसकी टॉप, इसकी टेमिजन प्लेट खोलते हैं साइड से। तो ये बोल्ट हमेशा हल्की हल्की चोट मार लेने के ऊपर जब भी खुलते हैं आराम से, इसलिए हल्की हल्की चोट मारें इसके ऊपर तभी निकलते हैं आराम से। ये प्लेट निकालते हैं बाहर। देख सकते हैं गाइस कितनी गंदगी है इसके बीच में, कितना कचरा है। ये सब ऑयल जला हुआ है इसके बीच में, धुआं मारती रही काफ़ी टाइम से गाड़ी, इसलिए ऑयल जम गया है। हमारी टेमिजन आ गई बाहर। देख सकते हैं कुछ किक वगैरह। इसकी क्लच खोलते हैं और क्लच में दिखाते हैं कितनी गंदगी है इसके बीच में जमी हुई। ये हमारी किक आ गई बाहर। बोल्ट खोलते हैं क्लच कवर के अब। ये हमारा कवर खुल चुका है, बोल्ट खुल चुके हैं, बाहर निकाले इसे। तो गाइस देख सकते हैं कितनी गंदगी है इसके बीच में। तो कभी भी गाड़ी ज़्यादा धुआं मारती है तो पहले हमेशा टाइम से सर्विस करवाएं गाड़ी की, तभी इसमें कार्बन नहीं जमती है। टाइम से सर्विस नहीं करवाओगे तो कार्बन काफ़ी जम जाती है इसके बीच में, ऑयल गंदा हो जाता है ज़्यादा, तो उसकी वजह से कार्बन ज़्यादा जम जाती है इसके बीच में। जैसे इसके इस इंजन में देख रहे होंगे आप, इसमें कितनी गंदगी जमी हुई है। ये हमारा निकल गया इसका व्हील वाला लॉक। इसके बोल्ट खोलते हैं व्हील के। बैलेंस व्हील है ये इसका, ताकि दोनों साइड बराबर बैलेंस रखने के लिए। ये हम लगा रहे हैं इसमें पुलर। हमेशा ये बोल्ट खोलें तो हमेशा पुलर से खोलें ताकि बोल्ट ख़राब ना हो। ये दोनों इसके भी और उसके क्लच कटोरे के दोनों बोल्ट से खुलने चाहिए पुलर से। हम कई बार अपने पास पुलर हो तो पुलर से खोलें ताकि इसमें गाड़ी। तो हमारे पास पुलर थे इसलिए हमने पुलर से खोले हैं, देख सकते हैं। अब इसको हम पुलर से खोलेंगे, ताकि सबसे मेन बात तो इसी में होती है यार, तुम इसको छेनी हथौड़ी से खोलोगे तो इसमें हमेशा से वाइब्रेशन बन जाती है गाड़ी में। और पुलर से खोलोगे तो कोई दिक्कतें, एकदम गाड़ी स्मूथ मालूम पड़ती है। तो हमेशा पुलर से खोलें, जिसके पास वो हो जो मिस्त्री भाई हैं। तो हमारा बोल्ट खुल चुका है, ये निकाल लेते हैं बाहर। ये हमारे आगे क्लच प्लेटें बाहर आ गई हमारी, चेक करते हैं। ये हमारे बार्सल हैं, इसके लॉक बार्सल। तो इसे हम संभाल कर रखेंगे क्योंकि इसके 2 पीस होते हैं, गुम होने के ज़्यादा चांस रहते हैं इसके, इसलिए संभाल कर रखेंगे इनके। देख सकते हैं कितनी गंदगी जमी हुई है इसमें। ये हमारी क्लच प्लेटें हैं।
ये हमारे हब सेंटर और हब, तो देख सकते हैं इसी कटोरों में कितनी गंदगी जमी हुई है। इसके बोल्ट बताए थे ताकि गुम ना हो बोल्ट और पार्सल। देख सकते हैं काफ़ी गंदगी जमी हुई है इसके बीच में। पहले तो वो धुलाई मारेंगे, उसके बाद दिखाएंगे आपको आगे। ये हेड वगैरह रखते हैं हम, इसको ले जाएंगे खराद पर, इसके बाल वगैरह सेट करवा के लाने हैं। ये मैंने इसकी धुलाई करवा ली है और इसका काम करते हैं धीरे धीरे। इसमें टाइमिंग चेन डाल रहे हैं हम, अब आगे दिखाते हैं आपको और आगे। ये हमारी रोलर छोटे वाला, ये हमारी टाइमिंग चेन डल चुकी है। प्लेट फिट कर रहे हैं इसको, इसके बोल्ट लगाते हैं, उसके बाद इसकी क्लच प्लेटें फिट करेंगे। इसके बोल्ट टाइट कर लेते, बोल्ट टाइट हो गए हमारे। ये हमारा सेल्फ वाले गरारी है, इसे फिट करते हैं पहले, उसके बाद इसका मैग्नेट फिट करेंगे। इसका लॉक लगा लेते हैं सेल्फ चैन का। ये हमारा लॉक लग चुका है इसका। हल्का हल्का ग्रीस लगा लेते हैं चैन के ऊपर लगाते हैं इसका मैग्नेट। पहले इसका मैग्नेट काटर सेट कर लेते हैं, उसके बाद लगाएंगे इसका मैग्नेट। ये हमारा आ गया मैग्नेट फिट करते हैं इसमें। बैठ चुका है हमारा मैग्नेट के बोल्ट टाइट कर लिया हमने। और हमेशा पैकिंग सही से साफ़ करें ताकि कोई इसमें पानी, इस साइड में तो खैर ऑयल नहीं चलता है, ताकि पानी पूनी भी नहीं जाए तो इसके अंदर जंग ना लगे। तो पैकिंग हमेशा बढ़िया से साफ़ करें और इसको फिट करते समय हमेशा कपड़ा जरूर मारें मैग्नेट के अंदर, ताकि कोई लोहे का रेसा वगैरह इसके बीच में ना रहे। तो फिट करते हैं इसके कवर को। मैग्नेट टाइट हो गया हमारा, मैग्नेट कवर को फिट करते हैं। तार रह गया हमारा बाहर, तार सेट करते हैं पहले इसका नीटल लाइट का। ये हम इसके बोल्ट टाइट कर रहे हैं, उसके बाद जैसे काम कंप्लीट हो जाएगा हमारा तो उस साइड से करेंगे क्लच वगैरह इसकी। पहले इस साइड के बोल्ट वगैरह टाइट कर लेते हैं। धुलाई हमने करवा दी, हमने उतनी वीडियो काट दी थी ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो उसमें। धुलाई का क्या दिखाना, अब तो अपने हिसाब से धुलाई करनी होती है। तो हम इसको देख सकते हैं। अब हमारे ये आगे हमारी सिलेंडर किट, न्यू हीरो की सिलेंडर किट है हमारी, उसको सेट करेंगे। अभी रिंग वगैरह इसकी सेट करेंगे, देख सकते हैं ब्रांड न्यू। और हमेशा से गाड़ियों के अंदर सिलेंडर किट डलवाएं, जेन्युइन ही डलवाएं ताकि समस्या ना आए गाड़ी के अंदर। देख सकते हैं हीरो की सिलेंडर किट है, उषा की इसमें रिंग निकली है। ये आ गया हमारा पिस्टन स्टैंडर्ड साइज, इसमें डालते हैं, इसकी रिंग फिट करते हैं। अभी लिया छोटू पिच कर लिया, देख सकते हैं हम इसके अंदर रिंग सेट कर रहे हैं। इसके बाद इसको किट में बिठाएंगे, पिस्टन को रिंग सेट कर लेते हैं पहले।
ये हमारी रिंग सेट हो चुकी है, इसमें किट में फिट कर लेते हैं इससे पहले। हो गया हमारा इसमें सेट। ये हमने एक किट लगा दी ताकि हमारा टाइम ख़राब ना हो, क्योंकि लेट हो गए थे हम ज़्यादा, इस चक्कर में ज़्यादा उतनी वीडियो हमने स्किप कर दी थी, बना नहीं पाए हम वीडियो को, क्योंकि लेट हो रहे थे काफ़ी दुकान पर से, इसलिए फ़िट करने के चक्कर में हम जल्दी फ़िट कर दी थी। तो आपको आगे का प्रोसेसर दिखाते हैं, इसका टाइमिंग वगैरह सेट कर कर। ये हमारी टाइमिंग सेट हो चुकी है। लगा लेते हैं इसके बोल्ट। देख सकते हैं, इसको हमेशा जब भी टाइमिंग बांधनी हो तो इसे टी पे रखें ताकि आगे बिल्कुल सही से टाइमिंग बंधे। ये हमारी टाइमिंग बन चुकी है, देख सकते हैं बिल्कुल टी पर बंधी हुई है टाइमिंग। ये हमारे बोल्ट टाइट कर लेते हैं पहले, फिर दिखाते हैं इसके दोबारा से बिल्कुल प्रॉपर टाइमिंग इसकी। देख सकते हैं इस जगह हमारी बिल्कुल कट के सामने निशान मिला हुआ है उसका बिंदु का, और ये देख सकते हैं बिल्कुल इसमें भी ये देखो कट के सामने मिला हुआ है बिल्कुल। अभी दिखाते हैं आपको मैग्नेट के अंदर, बिल्कुल देखो निशान मिला हुआ है। अब दिखाते हैं इसका मैग्नेट में, ये देख सकते हो आप जो, और ये है मैग्नेट में हमारा टी के बिल्कुल नज़दीक में होना चाहिए। टी पर हो बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, टी के बराबर से ये लाइनिंग होती है उस पर होना चाहिए। ये हम कर लेते हैं अभी इसके टैबलेट सेट। ये हमारे हल्के हल्के टैबलेट सेट कर रहे हैं, हल्के हल्के ढीले भी रखने पड़ेंगे हमें ताकि गाड़ी रमा होने के बाद उसके बाद सेट करेंगे। ये हमारे हो चुका है ऊपर वाला, नीचे वाला और करते हैं। हो गए हमारे दोनों, ये फिट कर लेते हैं इसे। अब लगाते हैं इसकी टॉप प्लेट फिट करने के बाद फिर करते हैं इसका बोल्ट टाइट कर लेते हैं। पहले डालेंगे इसमें इंजन ऑयल। अभी लेट हो रहे हैं हम, इस चक्कर में जल्दी कर रहे हैं क्योंकि गाड़ी भी देनी है, भाई साहब बैठे हैं गाड़ी वाले तो उनको गाड़ी भी देनी है ये भी फिट कर कर, तो इसलिए थोड़ा वीडियो उतनी बना नहीं पाए हम। थोड़ी वीडियो मतलब जो मेन काम है उसी की वीडियो बना रहे हैं, ज़्यादा जो ऊपर का काम वैसा है उसे नहीं बना रहे हैं। इसका उस रॉड का बोल्ट टाइट कर लेते हैं। बोल्ट हमने कसा नहीं था ना, खोल रखा था उसका ऑयल निकालने वास्ते, फिर पुश रॉड में ऑयल बढ़ जाता है ना पुराना वाला प्रेशर के लिए, तो वो निकाल दिया हमने। अभी नया स्प्रिंग डालकर हम बोल्ट टाइट कर रहे हैं। ये हम टाइट कर लेते हैं बोल्ट को, और ये हमारा हो गया बोल्ट टाइट पूरा। बोल्ट है हमारा टाइट। अब करते हैं इसके स्टार्ट हो गई हमारी गाड़ी। ऑयल चेक कर रहे हैं, इसमें ऑयल आ रहा है करें तो ऑयल इसमें आ रहा है ऊपर। और हमेशा गाड़ी बांधने के बाद इसमें ऑयल ज़रूर चेक करें ताकि ऑयल नहीं आया। कई बार ऐसा होता है पैकिंग के अंदर इसकी 3 बाउंड रह जाती है फंसी हुई, ज़्यादा लगा देते हैं बहुत से लोग, तो बीच में फंस जाती है पैकिंग के बीच में, तो ऑयल नहीं जा पाता है पूरा। तो इसलिए हमेशा से जब भी गाड़ी फिट करें तो उसकी जो पैकिंग वाला वो हल्की बाउंड लगाएं, वहाँ पर 3 बाउंड हल्की लगाएं ताकि उसके बीच में ना जाए, स्टड के बीच में। तो फिट कर लेते हैं साइलेंसर, उसकी आवाज़ चेक करते हैं। उसके बाद ये हमारा साइलेंसर फिट हो गया है। बोल्ट टाइट कर लेते हैं साइलेंसर के। दे सकते हैं बोल्ट हमारे टाइट हो गए। अब इसकी आवाज़ वगैरह चेक करेंगे, इसकी ट्यूनिंग करेंगे कार्बोरेटर की। अभी हो गया टाइट कर पूरा। ये हमारे बोल्ट टाइट हो चुके हैं पूरे साइलेंसर के। अब इसकी ट्यूनिंग करेंगे कार्बोरेटर की। तो हमेशा से ही इसकी ट्यूनिंग उसी हिसाब से सेट करें जहाँ आरपीएम पेट्रोल मिक्सचर फुल टाइट, हल्की आरपीएम बढ़ा लें। उसके बाद फुल पेट्रोल का मिक्सचर टाइट करें। उसके बाद खोलें हल्का हल्का, जहाँ इसकी आरपीएम बिल्कुल ठीक पकड़ रही है गाड़ी
उस जगह सेट करें ताकि इंजन उसी हिसाब से इंजन आरपीएम रोक पाता है, तभी उसकी सेटिंग बिल्कुल सेट होती है कार्बोरेटर की। स्टार्टिंग वगैरह वैसे भी पेट्रोल भी बिल्कुल मीडियम खाएगी, जहाँ इसकी आरपीएम ज़्यादा हो पकड़ रही गाड़ी उसी जगह सेट करनी चाहिए। तो हम तो बाकी लोग अपने अपने हिसाब से करते हैं मैकेनिक भाई, और हम तो ज़्यादातर हमारी ये एक्सपीरियंस है, हम उसके हिसाब से सेट करते हैं। तो हल्की थोड़ी सी वो खोल रहे हैं हम उसकी एयर का मिक्सचर, ये हमारा हो सकता है। हल्की आरपीएम डाउन कर लेते हैं। ये हमारा हो चुका, फाइनली हमारी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है। तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें।